फ्रेंड्स, कैसे हो सब लोग। स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर आपका, बल्लू यादव। एक्चुअली मैंने दिल्ली नेहरू प्लेस से एक डिजिटेक का ट्राइपॉड लिया था। ये मैंने लिया था पिछले साल, बट मैं उसे यूज़ नहीं कर पा रहा था। अब मैं उसे यूज़ करना चाह रहा हूँ और मैंने अपना चैनल भी क्रिएट कर लिया है। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ और कैसा है और देखते हैं। फ्रेंड्स, ये है मेरा ट्राइपॉड डिजिटेक का, जो मैंने पिछले साल लिया था। और ये इसका मॉडल नंबर है DB ट्राइपॉड DTR 450 LT। आप इसमें देख सकते हैं क्या क्या फीचर्स जो दे रखे हैं, जो भी आते हैं इसके अंदर। मैक्सिमम लोड वगैरह जो है इसका अप टू 3.0 kg का है एंड 1350 mm यानी 4.2 फीट की इसकी लेंथ है, लंबाई जिसको बोलते हैं। और 480 mm यानी 1.57 फीट फोल्डेड है, फोल्ड भी कर सकते हैं इसको हम। मैक्सिमम ट्यूब डायमीटर जो इसका है, रोटेशन का मिनिमम ट्यूब इसका कितना डायमीटर है वो भी इसमें है। और 14.8 यानी 14.8 mm। और इसका जो लाइट वेट है वो है 680 ग्राम। बहुत ही हल्का है, कोई ज़्यादा भारी नहीं है। फोल्डेबल हम इसको कहीं भी लेके जा भी सकते हैं कैरी करके। तो देन स्टार्ट करते हैं, इसको ओपन करते हैं। इसका स्टैंड है जो इसमें लगेगा।